Students, so we have come back to our next lecture, and as you all are aware that we have already finished the part one of the second chapter, that is sometimes I find a rupee in the garbage. So today we will begin with the second part of the second chapter, that is I want to drive a car. I hope that everyone present here is well aware and have properly understood the chapter till so far I have done. Alright, okay, so now we'll begin with page number 17, which is complete English translation. Those who don't have the book, as usual, the text is here on the screen. Alright, okay. So let us begin. Now, before beginning, just let us understand one thing, that when we were doing the part 1 of the second chapter, please turn your page to page number 13. Here, the subtitle was, sometimes I find a rupee in the garbage. So, what did we understand? That this story was about a poor rag picker. Rag pickers are generally poor. It is about poor rag picker who is living in the place, in a place known as Seema Puri, and there are thousands of rag pickers living there. And for them, identity was not of utmost importance. For them, food was more important than identity in order to survive. Alright, so here we see that the subheading which was there, sometimes I find a rupee in the garbage. This shows that how garbage was goal for Sahib and rag pickers like him. Alright, but in the second part, we'll find the complete contrast. That is, in the first part, what did we see? That food was more important to them than identity. Here in this part, in this story of the second chapter, we will find that identity is more important than food for the main character and his family. Okay, so what is the story? Let us begin. The subheading which is there, I want to drive a car. So by reading the subheading, what thoughts come to our mind? That कोई यहाँ पर एक character है जो ये बात बोल रहा है. क्यों हम लोगों को लग रहा है कि कोई character है जो ये बात बोल रहा है? Because the subheading is again given in double inverted commas. तो अगर double inverted commas में कोई subheading दी, कुछ भी line दिया होता है, उसका मतलब क्या होता है कि वो line कोई बोल रहा है. So who is saying this line? Let us begin and then we'll understand. Alright, so please, all those who have the text, just keep it open in front of you and see the lines as I go through. Alright, okay. Mukesh insists on being his own master. I will be a motor mechanic, he announces. So we have come to the, we have got a character's name, and the name is Mukesh. Just like as the name in the part 1 was Sahib, here we find the character's name Mukesh. Okay, now who is he? कितना बड़ा लड़का है, क्या है, we'll see. Do you know anything about cars? I ask. I will learn to drive a car, he answers, looking straight into my eyes. So what is happening here? Mukesh is a boy and he insists on being his own master. Understand this. पहला line जो इस story का है, insists मतलब, just underline there and write, force, for example, zor dena, insist karna matlab, you are focusing on that, you are putting pressure on that, you are deciding ki humko yahi karna hai, insist ka matlab. Alright, for example, you have your exams tomorrow, but your friend insisted you to come and party with him or her. So, tum chale gaye, kyunki tumhara friend zor de raha tha, tumhara friend usi baat pe focus kar raha tha tumko, tab tum wahan se chale gaye. Mukesh insists on being his own master. Now just जैसे जैसे हम ये story पढ़ाएंगे, all of you keep in mind the first story as well. साहिब वाले story में last line क्या लिखा हुआ है? देखो, साहिब is no longer his own master. मतलब जो story शुरू होता है, तब तक साहिब अपना master होता है, जब तक rag picker रहता है. But जैसे story बढ़ता है, साहिब कोई जगह काम करना शुरू कर देता है, वो अपना master नहीं रह पाता है. बट यहां पर इस स्टोरी में मुकेश शुरू से अपना मास्टर नहीं है. मुकेश इंसिस्ट्स ऑन बीइंग हिज ओन मास्टर, मतलब मुकेश नाम का जो लड़का है वो जरूर किसी के दबाव में कुछ काम कर रहा है या किसी के कहने पे कुछ काम कर रहा है, एंड वो अपने मर्जी का मालिक नहीं है.
He wants to become, Mukesh wants to become his own master. Insists matlab, yani likh sakte ho, wants to become his own master. Sahib, on the other hand, pehle story mein, shuru se apna master tha, aakhir mein jaake apna master nahi rehta hai. इस स्टोरी में मुकेश कभी से अपना मास्टर नहीं रहता है, लेकिन वो बनना चाहता है. दिस इज द डिफरेंस. आई विल सो ही सेज आई विल बी अ मोटर मैकेनिक, ही अनाउंसेस. सो ही इज सेइंग दैट ही विल बी अ मोटर मैकेनिक. वो मोटर मैकेनिक बनना चाहता है बड़े होके. डू यू नो एनीथिंग अबाउट द कार्स, आई आस्क्ड. सो द ऑथर हियर शी इज सेइंग कि तुम कार्स के बारे में कुछ जानते हो. ही सेज आई विल लर्न टू ड्राइव अ कार. And when he says that, he is looking straight into the author's eyes. For example, उसके अंदर इतना जज्बा है, इतना determination है कि वो सीखना चाहता है car drive करना, that he is saying that he is looking straight into the eyes of the author and he is saying that yes, I want to drive a car. His dream, now as I read the lines, okay, just keep looking. Okay, just keep looking because हम एक बार में वो पूरा पैराग्राफ पढ़ेंगे एंड देन आई विल एक्सप्लेन what इज ऑल अबाउट. ओके, नाउ हिज ड्रीम लुक्स लाइक अ मिराज amidst द डस्ट ऑफ स्ट्रीट्स दैट फिल हिज टाउन फिरोजाबाद फेमस फॉर इट्स बैंगल्स. एवरी अदर फैमिली, अंडरलाइन दैट, एवरी अदर फैमिली इन फिरोजाबाद इज engaged इन मेकिंग बैंगल्स. It is the center, keep on underlining, it is the center of India's glass blowing industry where families have spent generations working around furnaces, welding glasses, making bangles for all the women in the land, it seems. So, from every other family in Firozabad till the last line of that paragraph, just underline that. Okay, now let us understand what the author is trying to say to us. He is saying that his dream, whose dream? His dream कौन है, किसके बारे बात हो रहा है? Exactly, Mukesh के बारे बात हो रहा है. Mukesh is the main character in this story, just like Sahib was the main character in the previous story. Now, as I am teaching, please, again and again I am saying कि वो contrast अपने जहन में रखना. हम पढ़ाते वक्त भी बताते जाएंगे. क्यों रखना होगा? Because boards में comparison वाला questions आ सकता है. वो I will give you the questions also and summary भी हम proper way में दे देंगे. Okay, for now you just pay attention and listen carefully कि हम पढ़ा क्या रहे हैं. Okay, so he is saying, sorry, she is saying, the author is saying his dream looks like a mirage. Now, most of you, those who are watching and you are science students, and till 10th also you must have studied science, so you know what mirage is. Mirage is a kind of a phenomena which occurs especially in desert where because of that reflection of light, you There is a delusion, illusion बोल सकते हो. ILLUSION मतलब भ्रम होता है कि सामने पानी है बट पानी नहीं होता है. तो मिराज इज अ काइंड ऑफ भ्रम बोल सकते हो, यहां पर स्पेशली जो उसका वर्ड का मीनिंग दिया गया है. His dream looks like a mirage amidst the dust of streets that filled his town of Firozabad. फेमस फॉर इट्स बैंगल्स मतलब जैसे एक रेगिस्तान में, जैसे डेजर्ट में यू लुक फॉर वॉटर लेकिन तुमको बदले में सिर्फ एक धोखा मिलता है, मिराज होता है और तुमको सामने दिखता है कि अच्छा पानी है पानी, बस तुम जब सामने जाते हो तो तुमको फिर से डेजर्ट दिखता है. सिमिलरली इसका जो ड्रीम है, इट इज जस्ट लाइक दिस भ्रम, जस्ट लाइक दिस बोल सकते हो धोखा है जो इसको लगता है कि होने वाला है या इसको लगता है इसको दिख रहा है, बट एक्चुअली वो कोई ड्रीम नहीं है. वो फिरोजाबाद के डस्ट वाले ग्राउंड्स में और स्ट्रीट्स में उसका ड्रीम कहीं ना कहीं खो चुका है और वो बिल्कुल उसको बस उस डेजर्ट में जो पानी दिखता है, जो भ्रम होता है. सिमिलरली मुकेश को भी यहां पर भ्रम हो रहा है कि उसको उसका अपना ड्रीम दिख रहा है, एक्चुअल में उसका कोई ड्रीम नहीं हो सकता है. क्यों नहीं हो सकता है, वी विल रीड एज वी we'll understand as we read. Every other family in Firozabad, now this is important. Question aa sakta hai, what is Firozabad famous for in the chapter Lost Spring? To kis liye famous hai? Is engaged in bangle making. Bangle making industry bahut bada waha tha aur wo uske liye bahut jana mana Firozabad jagah tha. It is the center of India's glass blowing industry. ग्लास का जो इंडस्ट्री है उसका सेंटर है फिरोजाबाद,
जहां फैमिलीज, अंडरलाइन दैट, फैमिलीज हैव स्पेंट जनरेशंस वर्किंग अराउंड फर्नेसेस, वेल्डिंग ग्लास, मेकिंग बैंगल्स फॉर ऑल द वुमेन ऑफ द लैंड. नाउ यहां पर क्या बोला जा रहा है कि फिरोजाबाद जिसे साहेब का क्या था रहने का जगह, पहले वो बांग्लादेश ढाका से आया था और अब वो सीमापुरी में रह रहा था. मुकेश वॉज लिविंग इन विच सिटी, फिरोजाबाद. और फिरोजाबाद किस चीज के लिए फेमस था, मेकिंग बैंगल्स. एंड फिरोजाबाद क्यों मेकिंग बैंगल्स, बिकॉज वो सेंटर था इंडिया का ग्लास इंडस्ट्री के लिए, जहां पर जनरेशंस, ओके, पीढ़ी दर पीढ़ी इस काम में हाथ बटाते आए हैं. एंड फॉर एग्जाम्पल उसके दादा, फिर उसके पापा, फिर अब उसका टर्न है कि वो लोग सब जनरेशन आफ्टर जनरेशन उस ग्लास इंडस्ट्री में काम करते थे. अराउंड वॉट, फर्नेसेस. फर्नेस मतलब यू ऑल नो दिस वर्ड्स मीनिंग भट्टी. फॉर एग्जाम्पल अ प्लेस वेर कोल इज बर्निंग एंड इट्स वेरी हॉट प्लेस वेर यू कैन रोस्ट योर थिंग्स, एज इन यू कैन रोस्ट एनीथिंग यू वॉन्ट टू ईट. और इट्स यूजली अ प्लेस वेर पॉट्स, कुकिंग पॉट इज प्लेस्ड एंड देन यू कुक द फूड. तो वो फर्नेस, वो भट्टी फॉर एग्जाम्पल, उसके अराउंड वो लोग काम करते थे. वेल्डिंग ग्लास, वेल्डिंग यू ऑल नो, वेन यू मेल्ट द ग्लास एंड यू ट्राई टू रिपेयर समथिंग और डू क्रिएट समथिंग, दैट इज वेल्डिंग ग्लास. एंड मेकिंग बैंगल, और वे लोग बैंगल्स बनाते आ रहे थे ऑलमोस्ट सारे औरतों का हु यूज टू लिव इन दैट लैंड, बिकॉज इट वॉज अ सेंटर ऑफ द ग्लास इंडस्ट्री, इंडिया सेंटर ऑफ ग्लास इंडस्ट्री. ओके, तो हम लोग यहां तक क्या पढ़े, दैट मुकेश वॉज अ पर्सन हु वॉज नॉट हिज ओन मास्टर, और वो चाहता था कि अपना मास्टर बने, लेकिन कुछ चीज थी जो उसको रोक रहा था. और क्या चीज था वो सब, ही जस्ट लाइक हिज पेरेंट्स, जरूर जनरेशन आफ्टर जनरेशन जो ग्लास इंडस्ट्री में काम करता था, इसको भी वहां पर जाके बैंगल्स बनाना पड़ रहा होगा. एंड इसको वो नहीं करना था, और क्या करना था, गाड़ी सीखना था, मोटर मैकेनिक बनना था. तो इसका डिजायर कुछ और था, इसको करना कुछ और पड़ रहा था, बिकॉज ही वॉज नॉट हिज ओन मास्टर. ऑलराइट, साहेब ऑन द अदर हैंड शुरू से अपने मर्जी का मालिक था, लास्ट में जाके वो अपने मर्जी का मालिक नहीं रहता है जब काम करना शुरू करता है. अंडरस्टैंडिंग? ऑलराइट, नाउ लेट अस प्रोसीड विद द नेक्स्ट पैराग्राफ. मुकेश फैमिली इज अमंग देम. अभी हम क्या बोले, हो सकता है मुकेश का परिवार इस जनरेशन, पीढ़ी जो पीढ़ी चले आ रहे हैं और बैंगल्स बनाना पड़ रहा है, इसका एक हिस्सा होगा. इट्स रिटन हियर मुकेश फैमिली इज अमंग देम, मतलब मुकेश को भी बैंगल्स बनाना पड़ रहा था जो वो नहीं चाहता था. ऑलराइट, नन ऑफ देम नो दैट इट इज इलीगल फॉर चिल्ड्रन लाइक हिम टू वर्क इन ग्लास फर्नेसेस विथ हाई टेम्परेचर्स. सो मुकेश, सॉरी, नन ऑफ देम नो, किसी को नहीं पता था वहां कि ये इलीगल है बच्चों के लिए काम करवाना एंड टू वर्क इन ग्लास फर्नेसेस विथ हाई टेम्परेचर्स इन डिंजी सेल्स विदाउट एयर एंड लाइट, दैट द लॉ इफ एनफोर्स्ड कुड गेट हिम एंड ऑल दोज 20,000 चिल्ड्रन आउट ऑफ द हॉट फर्नेसेस वेयर दे स्लॉग द डे लाइट आवर्स आफ्टर लूजिंग द ब्राइटनेस ऑफ देयर आईज. अंडरलाइन ऑल दोज लाइन्स, मुकेश फैमिली इज अमंग देम से लेके ब्राइटनेस ऑफ देयर आईज, वहां तक अंडरलाइन करो, द टेक्स्ट इज हियर ऑन द स्क्रीन. नाउ वॉट डज दिस मीन, जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड क्या मीन कर सकता है, जस्ट थिंक क्या मीन कर सकता है कि क्यों बोला जा रहा है कि बच्चों के लिए वो बहुत हार्मफुल है. क्यों बोला जा रहा है कि अगर लॉ अप्लाई किया जाए तो सारे के सारे बच्चों को वहां से निकाल के हटाया जा सकता है, क्योंकि जो यहां पर काम कराया जा रहा है, यू ऑल नो चाइल्ड लेबर इज इलीगल. ऑलराइट, सो यहां पर जो काम कराया जा रहा है दैट इज कंप्लीटली इलीगल. द चिल्ड्रेन आर नॉट सपोज टू स्टैंड या वर्क इन हॉट नियर हॉट फर्नेसेस, ऐसा रूम्स में, सी द लाइन्स, इट इज इलीगल किसी को, लेकिन किसी को यह बात नहीं पता था. नन ऑफ देम नो दैट इट इज इलीगल फॉर चिल्ड्रेन लाइक मुकेश टू वर्क इन ग्लास फर्नेसेस विथ हाई टेम्परेचर्स. क्यों? क्योंकि जब एक बच्चा उस एज में होता है तो वो ग्रोइंग एज होता है, उसका आईज उसी हिसाब से अडेप्ट करेगा. इसीलिए बोला जाता है बच्चों को ज्यादा फोन नहीं यूज करने, क्यों? बिकॉज उसका आईज उसी तरह से अडेप्ट करेगा, ज्यादा टीवी नहीं देखने, खेलने कूदने, बिकॉज
द टाइम ऑफ अ चाइल्ड जिस एज में रहता है वो ग्रोइंग एज होता है. सो ही ग्रोज अकॉर्डिंग टू द एनवायरमेंट जो उसके आसपास है. यहां पर वो बच्चों के आसपास क्या था, ग्लास फर्नेसेस था हाई टेम्परेचर्स के साथ, डिंजी सेल्स, डिंजी मतलब स्टिंक करता हुआ दबा दबा सेल्स था, विदाउट एयर एंड लाइट, कोई हवा नहीं था, कोई लाइट नहीं था, बिल्कुल अंधेरा, और जो भी रोशनी आता था वो क्या चीज से आता था, ऑल दोज थिंग्स दे वर मेकिंग, जला रहा था ग्लास को, तो जो फर्नेस जल रहा था. सो फॉर एग्जाम्पल अगर तुम कंप्लीट अंधेरे में हो और सिर्फ एक जगह से रोशनी आ रहा है, दैट विल ऑब्वियसली अफेक्ट योर आईज. इन डिंजी सेल्स विदाउट एयर एंड लाइट, दैट द लॉ इफ एनफोर्स्ड, दैट द लॉ इफ एनफोर्स्ड, फोर्स्ड मतलब जबरदस्ती लागू करना, एनफोर्स्ड लागू करना, अगर लॉ लागू किया जाता तो वो सारे 20,000 बच्चों को वहां से बाहर निकाल सकता था. क्या लिखा हुआ है, कुड गेट देम आउट ऑल दोज 20,000 चिल्ड्रन आउट ऑफ द हॉट फर्नेसेस वेयर दे स्लॉग देयर डे लाइट आवर्स. स्लॉग वो लोग बर्बाद करते हैं, दे वेस्ट देयर डे लाइट आवर्स, जो दिन का समय होता है, दिन का टाइम होता है, उसको वो लोग बर्बाद करते हैं, और ऑफन लूजिंग their brightness, the brightness of their eyes. So what is author saying here? कि मुकेश का परिवार उस बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री में जो फैमिलीज काम करते थे जनरेशन आफ्टर जनरेशन, उसका एक पार्ट था. जैसे साहेब का परिवार रैक पिकिंग का एक पार्ट था, सिमिलरली मुकेश का परिवार बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री में जो फैमिलीज थे उनका एक पार्ट था. बट यहां पर कितने बच्चे काम कर रहे थे, 20,000 children were working in glass furnace industry. एंड किसी को ये बात नहीं पता था कि ये इलीगल है, बिकॉज ऐसा जगह जहां लाइट नहीं है, जहां एयर नहीं है, जहां पर आईसाइट बर्बाद हो रहा है, यहां पर अगर लॉ अप्लाई किया जाता तो वो सारे 20,000 चिल्ड्रन को बाहर सेफली निकाला जा सकता था. अंडरस्टूड? आई होप यू नो अंडरस्टैंडिंग. सो आई गेस यू ऑल हैव अंडरस्टूड सो फार. तो तुम लोगों को साइड बाई साइड ये कंपेरिजन करते जाना है दैट मुकेश अपना मास्टर नहीं था पर वो बनना चाहता था. साहेब शुरू से अपना मास्टर हुआ करता था पर बाद में वो नहीं रहता है. साहेब एक रैक पिकर था, मुकेश एक फैमिली ट्रेडिशन में बंधा हुआ था जहां उसके फैमिली के जनरेशन आफ्टर जनरेशन क्या चीज में इन्वॉल्व थे, बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री, जो कौन से सिटी में था, फिरोजाबाद. ऑल राइट, एंड वहां पर कितने बच्चे काम करते थे, 20,000 चिल्ड्रेन, विच वॉज कंप्लीटली इलीगल. क्यों? क्योंकि वो लोग वहां पर रहकर अपना आईसाइट खोते जा रहे थे. ऑल राइट, सो टिल यू हैव अंडरस्टूड, नाउ सी आई कुड डू वन थिंग. हम स्पीड में पूरा चैप्टर दो क्लास में खत्म कर सकते हैं. ओके, दोज हु माइट बी थिंकिंग कि मैम इतना पार्ट्स में एक ही चैप्टर को क्यों पढ़ा रही है, आई एम डूइंग दिस Only because I want you all to learn English. जो मेरे क्लास में शुरू से रहे हैं उनको ये बात properly पता है that I don't come here only to give you just an outline of the chapter and just to explain what the stories are all about और हम निकल जाएंगे. I come here so that you learn the meaning of small words like insist. Okay, छोटा छोटा word का मतलब समझो, क्या मतलब होता है, because in daily life वो स्मॉल इंग्लिश वर्ड्स ही तुमको काम देगा. ये तुम समरी पढ़ के समझ जाओगे चैप्टर क्या है, यू कैन जस्ट स्कोर वेरी वेल इन योर एग्जाम्स. ऑलराइट, बट टू लर्न प्रॉपर इंग्लिश, टू स्पीक एज वेल एज टू राइट, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, तो अभी तक तुम लोगों को एटलीस्ट एक आउटलाइन क्रिएट हो गया है कि ये चैप्टर में है क्या. पहला वाला पार्ट में तो तुम एक चीज नोटिस करो, दोनों पार्ट, साहेब का पार्ट और मुकेश का पार्ट, दोनों में किस बारे बात हो रहा है, स्टोलन चाइल्डहुड. सो बोथ स्टोरीज आर ऑफ स्टोलन चाइल्डहुड. साहेब का भी लॉस्ट स्प्रिंग दिख रहा है, खुशी खो गया, चाइल्डहुड खो गया, एंजॉयमेंट खो गया, क्योंकि लास्ट में वो काम करना शुरू कर देता है, केयरफ्री लुक खो देता है. मुकेश में वी विल सी एज द चैप्टर प्रोग्रेसेस दैट वो इंसान कभी भी उसका बचपन खो चुका है, क्योंकि एक चाइल्ड को क्या करना चाहिए, घूमना फिरना चाहिए, खेलना चाहिए. व्हाट आर दे डूइंग 20,000 चिल्ड्रन, बिकॉज ऑफ द फैमिली प्रेशर, फैमिली ट्रेडिशन, दे आर वर्किंग इन अ बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री, ग्लास इंडस्ट्री,
एंड दे आर लूजिंग देयर आई साइट, तो वो लोग का बचपन खो रहा है. सो देयर चाइल्डहुड इज गेटिंग लॉस्ट. दीज ऑल थिंग्स वील प्रोग्रेस इन द फर्दर क्लास. टिल हियर जस्ट अंडरस्टैंड चैप्टर क्या है. एक बार तुम चैप्टर का बेस समझ जाओगे, ऑटोमेटिकली वो चैप्टर तुमको धीरे धीरे सब समझ में आ जाएगा. ऑल राइट, ओके. सो इन द नेक्स्ट क्लास वील प्रोग्रेस विद द फर्दर चैप्टर. सो प्लीज रीड, ट्राई टू अंडरस्टैंड, एंड वील मीट अगेन. ऑल राइट, थैंक यू.